अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आपका भाई राज़क शाह तो तुसा देख रहे हैं राज़क टीवी हासिलपुर। तो जनाब आज भाई वास्ते माशाल्लाह 9 पट्ठा की लाड लैके आए माशाल्लाह। बेहतरीन पट्ठा ने माशाल्लाह, और माशाल्लाह सारे मक्खी चीनी पट्ठा ने पे जनाब। बेहतरीन क्वालिटी लिए पट्ठा माशाल्लाह जनाब। उम्र जनाब 6 तो 7 महीने जनाब उम्र है, और माशाल्लाह बेहतरीन क्वालिटी में माशाल्लाह पट्ठा ने पे जनाब। तरसले ना तुम चेक कर सकते हैं। बेहतरीन पट्ठा माशाल्लाह चरा भी चार रही ने, और माशाल्लाह क्वालिटी ने पट्ठा ने सारियां भी। तो 9 पट्ठा जनाब लाड 9 पट्ठा की। कोई भाई अगर कट्ठियाँ खरीदते जनाब तुहानू इन्हां दा रेट दस देने कि जनाब तुहानू कट्ठी दा लाड दा रेट जनाब बिल्कुल मुनासिब ला देसो। अगर अलग अलग लईसो तो फिर को जनाब कोई वध रेट दी है कोई घट रेट दी है, उन्होंने रेट जनाब बाकी अलग अलग किया जैसे। बाकी तो तरसले ना तुम पट्ठा चेक करो, इंशाल्लाह तुहानू इन्हां दा रेट भी दसने हैं। उम्र तुम 10 3 6 तो 7 महीने, और जनाब तुम चेक करा रहे हैं कि जनाब पूरे तरसले नाल चेक कर सकते हैं कि जनाब वाकई जनाब माशाल्लाह चारा करने वाली पट्ठा ने पईयां, और बेहतरीन जनाब बिल्कुल निक्की बरीक सिंगनी दे विच और बरीक चिड़ंग दे माशाल्लाह सारियां मक्खी चीनी पट्ठा ने पे 9 पट्ठा की लाट है जनाब। बाकी ये भी मजीद हम तरसले नाल चेक करा देवां। ये वेखो जनाब, तुहानू मजीद टोर फेर के भी चेक करावांगा जनाब। अगर बाकी जनाब कार्गो की सहूलत जनाब पूरे आल पाकिस्तान में मौजूद है। जेड़े शहर आखसो शहर कार्गो जैसे ये जनाब तुम चेक कर सकते हैं। बाकी ये पट्ठा जनाब राज गोट फार्म तो मौजूद है। जेड़ा भाई भी रबता कर उस भाई ने पट्ठा पहले मिल सन, जेड़ा भाई पहले रबता कर रेट जेड़ा है वो भी जनाब दसने हैं। बिल्कुल ही मुनासिब रेट भी देंगे जनाब, कोई ज़्यादा रेट नहीं होना, बिल्कुल मुनासिब रेट होना है। और जनाब बाकी इन्हों रेट जो उसी फाइनल उसी, क्योंकि जनाब रेट जो उसी इंशाल्लाह इन्हों मुनासिब करना है और फाइनल करना है। बाकी तो जनाब तरसले ना चेक करो वैसा ये वेखो माशाल्लाह। अगर तुम एक दो भी खरीदना चाहते हैं तो एक दो भी खरीद सकते हैं। अगर पूरी लाट मंगवे सो तो जनाब तुम पूरी लाट भी जेड़े शहर आसो शहर कारगो जैसे। अगर बाकी कोई भाई आदत खरीदना चाहता है तो आते भी जनाब तुम खरीद सकते हैं। ये माशाल्लाह चेक करो तुम तरसले नाल। बाकी जनाब भाई ने अपना रेट भी दस दें 16,500 हज़ार पुट्ठे जनाब पट्ठा ला दे सो 16,500 हज़ार पुट्ठे न जनाब। कोई ज़्यादा रेट नहीं है, 16,500 पुट्ठे जनाब तुम पट्ठा लग जाते। बाकी नंबर जो स्क्रीन पर चाह रहा है व्हाट्सएप नंबर भी है, कॉल नंबर भी है। इस नंबर से तुम रबता करके जनाब ये पट्ठा भी माशाल्लाह खरीद सकते हैं। बाकी माशाल्लाह चेक करो पूरे तरसले नाल, क्योंकि जनाब एक्टिव पट्ठा नहीं और बेहतरीन पट्ठा नहीं पे जनाब। पूरी लाट माशाल्लाह खड़ी है। जेड़ा भाई रबता कर उस भाई ने पहले मिल सन जनाब। चेक करो माशाल्लाह बेहतरीन पट्ठा की लाट है माशाल्लाह, और क्वालिटी पट्ठा ने माशाल्लाह सारियां बरीक सिंगनी दे विच, और माशाल्लाह सारी बरीकी आलियां ने पईयां। बाकी जनाब मैं एड्रैस अपना दस्या जनाब तहसील हासिलपुर है इस्लाम के नाल जनाब साडा डेरा है। ज़िला विहाड़ी भी सन नज़दीक पौंदा है, उवें साडा ज़िला जिहड़ा है तहसील हासिलपुर, ज़िला साडा बहावलपुर है जनाब। बाकी तो जनाब तुसीं आके भी खरीद सकते हैं, कारगो भी करा सकते हैं।